यह है लाइव राफ्ट, एक स्टारबोर्ड साइड, एक पोर्ट साइड। हंटिंग का क्या मतलब है ना, उसमें पता चलेगा। यस यस यस। एक कुकी कौन सा चीज पे बैठा है पूरा बताता है अभी देख के। वो है जेट GMDSS वॉकी टॉकी। ये अपना GMDSS वॉकी टॉकी ऐसे नॉर्मल आगे लगे। ओके। ये बैरोमीटर कंपास, अंदर से देखते हैं इसको। ये एक्वा मास्टर स्टीयरिंग, ये मास्टर के लिए बैठने के लिए कुर्सी। रडार। और ये कौन सा वॉकी टॉकी है? ये VHF। ऊपर वो भी ये ना, ये वाला वो फोन है, टेलीफोन वो वाला उधर चला जाओ उस साइड में। और यार ये इसका हॉर्न, एयर हॉर्न। ये सर्च लाइट का हैंडल। और इसमें से देखते हैं कंपास, ये तो दिखेगा नहीं अभी है। ये इको साउंडर। ओके, चालू करते हैं इसको, देखते हैं। डेप्थ इसका 10.8 है। में तो 12 जाता है। अभी शुरू हुआ क्या हिट? ओके, ये अभी शुरू हुआ हाई टाइम। 60 क्या है ये, क्या काम है? लोकेशन पता कर इसका इसका फुल फॉर्म ये अपना क्या है, रेस्क्यू बोट। इसलिए अभी हमारे ब्रिज में गिने नॉट वर्किंग। है। गिने चुने हमारे ब्रिज में आइटम है। ये पूछ रहा था।